الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين صدق الله العظيم وقال تعالى في شأن حبيبه الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا وشفيعنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آل سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي الذي قرنت البركة بذاته ومحياه وتعطرت العوالم بطيب ذكره ورجاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم حاضرين الكرام اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل ہے کہ اس نے ہم کو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں پیدا فرمایا اور اللہ رب العالمین کا کرم ہے کہ اس نے ہم کو ہدایت دینے کے لیے قرآن کریم عطا فرمایا ہم کو آج تک زندہ رکھا اپنے گھر میں جمع فرمایا اور اپنے دین کی کچھ باتیں سیکھنے اور سکھانے کا موقع اور توفیق عطا فرمایا ہم مسلمان ہیں اور مسلمانوں کی جو حالت ہے وہ کسی سے ڈھکی اور چھپی نہیں ہے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں تشریف لائے اللہ کے پیغام کو دین کو پہنچایا 3 سال آپ دنیا میں جسمانی اعتبار سے رہے پھر آپ پردہ فرمائے حضور صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے پردہ فرما کر تقریباً 1400 سال ہو چکے ہیں بلکہ اس سے بھی زیادہ عرصہ ہو چکا ہے اتنی دور ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے اتنی دور آ گئے ہیں 1400 سال دور آ گئے ہیں تو اس دوری کی وجہ سے ہوا کیا ہے ہمارے عقیدے خراب ہو چکے ہیں چونکہ ایک لمبا بہت زیادہ زمانہ گزر گیا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا زمانہ 14 سنچریز گزر چکے ہیں 1400 سال گزر چکے ہیں تو اتنا زیادہ زمانہ گزرنے کی وجہ سے ہمارا تعلق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے دور ہو چکا ہے اس وجہ سے ہمارے عقیدے بگڑ چکے ہیں اس وجہ سے ہمارا ایمان کامل اور مکمل نہیں ہے ہمارے عقیدے خراب ہو چکے ہیں آج مسلمان کی حالت یہ ہے کہ مسلمان جو زندگی گزارتا ہے وہ دوسروں کے طریقے پر زندگی گزارتا ہے حالانکہ مسلمان اللہ کا بندہ ہے مسلمان پر یہ ضروری ہے کہ وہ اللہ کے بتائے ہوئے طریقے سے زندگی گزارے اللہ نے اپنے رسول کو دنیا میں بھیجا اور بھیج کر ارشاد فرمایا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ اے میرے بندو میں تمہارے پاس میرے رسول کو بھیج رہا ہوں تم زندگی کیسا گزارنا چاہیے میرے رسول کو دیکھو میرے رسول کو دیکھو میرے رسول جس طرح زندگی گزارتے ہیں ویسا تم اپنی زندگی کو گزارو میرے رسول کو اپنا آئیڈیل بناؤ میرے رسول کو اپنا رول ماڈل بناؤ اور میرے رسول کو اپنا نمونہ بناؤ ان کو دیکھ کر ان کے جیسا زندگی گزارو یہ زندگی مجھے چاہیے
लेकिन हमने क्या किया, बजाय रसूल के तरीक़े पर ज़िंदगी गुजारने के यहूदियों और ईसाइयों के तरीक़ों पर ज़िंदगी गुजार रहे हैं। अपने जिस्म पर रसूल का लिबास नहीं पहनते, क्यों, हमको रसूल का तरीक़ा पसंद नहीं। दूसरों का लिबास यहूदियों का ईसाइयों का हमको पसंद है, वो हमारे जिस्म पर होता है। तो गर्ज बात दरअसल मैं ये बताना चाहता हूँ, मुसलमान के अकीदे में कमज़ोरी आ चुकी है। मुसलमान के अकीदा, अकीदा फेथ को कहते हैं, एक यकीन का नाम अकीदा है। अकीदे का माना है एक यकीन करना, किसी बात पर यकीन करना, किसी बात पर उसके मुताबिक अपना ईमान बना लेना, अकीदा बना लेना। अकीदा क्या होना चाहिए था, सबसे पहले अकीदा अल्लाह पर होना चाहिए, सबसे पहले अल्लाह पर ईमान होना चाहिए। ईमान अलग चीज़ है, इस्लाम अलग चीज़ है, मुसलमान अलग होता है, मोमिन अलग होता है। ये बात शायद हम कभी सुने नहीं होंगे, मुसलमान को हम मोमिन समझते हैं, नहीं, मुसलमान में कई मुसलमान ऐसे हैं जो मोमिन नहीं हैं, ईमान वाले नहीं हैं। अब आप कहेंगे एक नई बात आज मालूम हो रही है, हम तो समझते हैं कि हर मुसलमान मोमिन है, ईमान वाला है। नहीं, हर मुसलमान ईमान वाला नहीं है, मुसलमान है, इस्लाम वाला है। इस्लाम और ईमान में क्या फ़र्क है फिर, मुसलमान और मोमिन में क्या फ़र्क है? इस्लाम वाले को मुसलमान कहते हैं, ईमान वाले को मोमिन कहते हैं। कुरान करीम के अंदर एक वाक़ी आता है, कुरान करीम के अंदर एक वाक़ी आता है, मदीने मुनव्वरा में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जलवा फरमा है। मदीने के बाहर जो अतराफ गाँव थे, थोड़े गाँव थे, गाँवों से बाद सहाबा कराम तशरीफ़ लाए, गाँव के लोग तशरीफ़ लाए, लाकर इस्लाम कबूल कर लिए। और इस्लाम कबूल करने के बाद ये बोले, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आमन्ना। आमन्ना का मतलब है, ऐ अल्लाह के रसूल, हम ईमान वाले हो गए, हम ईमान ला लिए। तो अल्लाह तबारक व तआला जिब्रील अलैहिस्सलाम को भेजता है, भेजकर ये अपने रसूल को ये कहता है, ऐ मेरे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये गांव वाले लोग आकर आपकी खिदमत में ये कहते हैं कि हम ईमान ला लिए। ऐ नबी, आप इनसे बोलो, अभी तुम ईमान नहीं लाए, बल्कि ये बोलो कि इस्लाम कबूल कर लिए। वलम्मा यदखुलिल ईमान फी कुलूबिकुम, अभी तुम्हारे दिलों के अंदर ईमान दाखिल नहीं हुआ है। कलमा पढ़ लेने के बाद भी अल्लाह कह रहा है, अभी तुम्हारे दिल में ईमान नहीं आया। रसूल के सामने कलमा पढ़ रहे हैं, रसूल को गवाह बनाकर कलमा पढ़ रहे हैं, लेकिन अल्लाह कहता है, अभी तुम्हारे दिल में ईमान नहीं आया। ये बोलो कि हम मुसलमान हो चुके हैं, लेकिन ये मत कहो कि हम मोमिन हो चुके हैं। तो इस आयत से क्या समझ में आ गया, इस्लाम अलग है और ईमान अलग है। इस्लाम क्या है, हमने कलमा पढ़ लिया, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, पांच वक्त नमाज पढ़ते हैं, साल में एक मरतबा रोज़ा रखते हैं, ये इस्लाम है और हम मुसलमान हो चुके हैं। ईमान क्या है फिर, ईमान का ताल्लुक़ दिल से है, ईमान का ताल्लुक़ दिल से है, दिल के अंदर अल्लाह पर यकीन होना है, वो ईमान है, वो हर मुसलमान को नसीब नहीं होता। तो हर मुसलमान की ये कोशिश चाहिए कि अल्लाह ने फजल किया, मेहरबानी किया, इस्लाम में दाखिल कर दिया, अब हमको आगे और मेहनत करके इस्लाम से एक स्टेप आगे बढ़कर ईमान को हासिल करना है। जैसा कि एक क्लास में पढ़ने के बाद दूसरे क्लास में आगे तरक्की करना होता है, ये नहीं कि भाई मैं तो स्कूल में आ गया ना बस है, नहीं, अगर कोई फर्स्ट क्लास में आ गया स्कूल के अंदर, तो उसकी ये कोशिश होती है कि जितना जल्दी हो सके इसको मैं ख़त्म करके दूसरी जमात में चला जाऊँ, फिर दूसरी जमात ख़त्म करके तीसरी क्लास में, थर्ड क्लास में आ जाऊँ, फिर फोर्थ में आ जाऊँ। ये कोशिश क्यों रहती है, ये अगर कोई जाकर पूछे कि भाई तू ये आगे क्यों पढ़ रहा है, स्कूल में तो है ना बस है ना काफ़ी है, तो वो जवाब देगा, सिर्फ स्कूल में आ जाना काफ़ी नहीं है, आगे बढ़ते रहना ये ज़रूरी है। इसी तरह इस्लाम के अंदर, मजहब के अंदर आ जाना ही काफ़ी नहीं है, यहाँ पर भी स्टेजेस है, यहाँ पर भी मरहले है, यहाँ पर भी दर्जात है, यहाँ पर भी सीढ़ियाँ हैं। पहली सीढ़ी इस्लाम की सीढ़ी है, उसके बाद ईमान का मरहला है। हम सब मुसलमान हैं, इस्लाम के दर्जे में हैं, हमको एक स्टेप आगे बढ़कर ईमान का दर्जा हासिल करना है, एक स्टेप आगे बढ़कर ईमान का दर्जा हासिल करना है। ईमान क्या चीज़ है, अब सवाल ये पैदा होता है कि भाई बात तो समझ में आ गई, हम मुसलमान हैं मोमिन नहीं, ईमान अभी हमारे दिल में नहीं आया, ईमान आगे की चीज़ है, हम मुसलमान हैं, हमको ईमान हासिल करना है, जब ईमान हासिल करेंगे तो हम मोमिन बन जाएंगे। अब सवाल ये पैदा होता है कि भाई ईमान क्या है, ईमान हासिल किस तरह किया जाता है,
मोमिन किस तरह बनते हैं, तो ईमान क्या चीज़ है, अल्लाह तबारक व तआला कुरान मजीद में इरशाद फरमाते हैं, जो आयत मैंने खुतबे के दरमियान पढ़ी थी, अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाते हैं वअलल्लाहि फतवक्कलू इन कुंतुम मुमिनीन, ऐ मेरे बंदे अगर तू ईमान वाला बनना चाहता है, अगर तू ईमान को हासिल करना चाहता है, अगर तू मोमिन बनना चाहता है, तो मेरी ज़ात पर भरोसा कर, मेरे ऊपर भरोसा कर, अगर तू ईमान वाला है। तो बात ये समझ में आई, अल्लाह पर भरोसा करना ये ईमान है। ईमान क्या चीज़ है? अल्लाह पर भरोसा करना ये ईमान है। ये हर एक को नसीब नहीं होता। हम जबान से तो बराबर बोलते हैं, इनकार नहीं करते कि भाई भरोसा किस पे, अल्लाह पे भरोसा है भाई। पालने वाला कौन है? अल्लाह पालने वाला। किसी भी मुसलमान बच्चे को बुलाकर पूछिए, आप छोटे से बच्चे को, अभी अकल नहीं, अभी शऊर नहीं, अभी बालिग नहीं हुआ, छोटे से बच्चे को बुलाकर पूछिए मुसलमान है, पालने वाला कौन है, तो यही जवाब देगा कि पालने वाला अल्लाह। लेकिन दिल में यकीन नहीं। हमारी हालत भी छोटे बच्चे की तरह है, जैसा छोटा बच्चा जबान से बोलता लेकिन दिल में उसको मालूम नहीं कि पालने वाला कैसा है, कौन है। हम इतने बड़े होने के बावजूद, अपनी जिंदगियां गुजारने के बावजूद, हमारा भी वही इख्तियार, हमारा भी वही तरीका है कि हम सिर्फ जबान से बोलते हैं अल्लाह पालने वाला है, जबान से बोलते हैं अल्लाह रब है, जबान से बोलते हैं अल्लाह रिज़्क देने वाला है, लेकिन हमारे दिलों के अंदर वो बात नहीं है। अगर हमारे दिलों के अंदर भी वही बात आ जाए जो हमारी जबान पर है, तो खुदा की कसम हम ईमान वाले बन जाएंगे। तो ईमान हमको हासिल करना है, मोमिन बनना है। मोमिन बनते कैसा है? अल्लाह पर भरोसा करने से ईमान आता है। ईमान अल्लाह पर भरोसा करने को कहते हैं। मुझे पालने वाला अल्लाह है, मेरे बीवी बच्चों को पालने वाला अल्लाह है, मेरे खानदान मेरे कबीलों को पालने वाला अल्लाह है। अल्लाह के पालने वाले का होने का यकीन पैदा करना अपने दिल में, ये ईमान है। आज मुसलमान को ये यकीन नहीं है कि अल्लाह पालता है। जबान से इनकार नहीं करता, जबान से बराबर बोलता अल्लाह पालता, लेकिन दिल के अंदर यकीन क्या है? मैं नौकरी कर रहा हूँ, मेरे नौकरी की वजह से मुझे तनख्वाह मिलती है जिसकी वजह से मैं पलता हूँ। मैं तिजारत करता हूँ, मेरे तिजारत और बिजनेस की वजह से मुझे रोजी रोटी मिलती है जिसके जरिए मैं ज़िंदगी गुजार रहा हूँ। मैं दुकान लगा लिया हूँ, दुकान के अंदर मुझे कमाई आती है जिसकी वजह से मैं ज़िंदगी गुजार रहा हूँ, पल रहा हूँ। हमारी घरों में जो बीबियाँ बैठी हुई रहती है, उनका ये अकीदा है, हमारा शौहर बाहर जाता है, खून पसीना एक करके सुबह से शाम तक मेहनत करके मजदूरी करके पैसा लेकर आता है, उसके ज़रिए मैं पलती हूँ, तो मेरा शौहर मेरा पालने वाला है। बच्चों का अकीदा ये है, यकीन ये है, हमारे बाप हमको पालने वाले हैं। अगर माँ बाप बूढ़े हो जाएं, ज़ईफ़ हो जाएं और बच्चे जवान हैं, तो उनका अकीदा ये हो जाता है कि मेरे नौजवान बच्चे मुझे पालने वाले हैं। कोई अपने बाप को पालने वाला समझ रहा है, कोई अपने औलाद को पालने वाला समझ रहा है, बीवी है तो शौहर को पालने वाला समझ रही है, एक भाई दूसरे भाई को पालने वाला समझ रहा है, मुसलमान नौकरी को पालने वाला समझता है, तिजारत को पालने वाला समझता है, तनख्वाह को और पैसों को पालने वाला समझता है, जबकि कायनात का परवरदिगार अल्लाह तबारक ताला ये कहता है कि आए मेरे बंदे अगर तू ईमान वाला है तो मुझको पालने वाला समझ, मेरी जात पर भरोसा किया कर, अगर तू मेरी जात पर भरोसा करेगा तो तुझको ईमान की दौलत नसीब होगी। तो ईमान क्या चीज है? अल्लाह के सिवा कोई पालने वाला नहीं है, अल्लाह के सिवा कोई हमारी जरूरत पूरी करने वाला नहीं है, अल्लाह के सिवा कोई रिस्क देने वाला नहीं है, अल्लाह के सिवा कोई रोजी रोटी देने वाला नहीं है, अल्लाह के सिवा कोई हमारी जिंदगी में काम आने वाला नहीं है, ये ईमान है। आज बड़े से बड़े लोगों को अल्लाह पर भरोसा नहीं, अल्लाह पर भरोसा नहीं। क्यों भरोसा नहीं? हमको मालूम ही नहीं है कि अल्लाह कौन है। सिर्फ एक सुन लिए अल्लाह है बस है, लेकिन कभी जानने की कोशिश नहीं की है कि अल्लाह है तो कैसा है, अल्लाह है तो किधर है, अल्लाह है तो हमारे साथ उसका ताल्लुक क्या है, अल्लाह है तो हमको कैसा पाल रहा है, ये कभी हमने जानने की कोशिश नहीं किया। इस वजह से अल्लाह की ज़ात पर हमको भरोसा नहीं है। नौकरी करने वाला नौकरी पर भरोसा करता है, मेरी नौकरी चले गई तो कैसा पलना, नौकरी चले गई तो कैसा ज़िंदगी गुजारना, नौकरी चले गई तो क्या खा के जीना, ये मुसलमान की बोली नहीं है। काफिर बोलता है क्या खा के जीना, मुसलमान ये बोलता है कि अल्लाह मेरा परवरदिगार मेरे साथ है। मुसलमान का भरोसा नौकरी पर नहीं होता, मुसलमान का भरोसा तिजारत पर नहीं होता, मुसलमान का भरोसा दुकानों पर नहीं होता, मुसलमान का भरोसा माल दौलत पर नहीं होता, मुसलमान का भरोसा होता है अपने परवरदिगार पर। मुसलमान अगर भरोसा करता है, यकीन करता है, तो अपने रब पर भरोसा करता है कि मेरा रब मुझे पालने वाला है, मेरा रब मेरे साथ रहकर मुझे परवरिश कर रहा है। ये मुसलमान का भरोसा और यकीन और अकीदा होता है।
किसी की तनख्वाह मुसलमान को पालती नहीं, मुसलमान को अल्लाह पालता है। किसी की तनख्वाह, किसी की दुकान मुसलमान को पालती नहीं, अल्लाह मुसलमान को पालने वाला है। किसी की नौकरी मुसलमान को पालती नहीं, किसी के माल और दौलत मुसलमान को पालने वाले नहीं है, मुसलमान का पालने वाला मुसलमान का परवरदिगार मुसलमान के साथ है। किसी का पैसा मुसलमान को नहीं पालता, किसी की दौलत मुसलमान को नहीं पालती, मुसलमान को मुसलमानों का रब पालता है। जब मुसलमानों का रब ना होगा उस वक्त बोलना हमारे पैसों से पलते हैं। रब जिंदा है हमारा, तुम्हारे पैसों से नहीं पलते, रब पालता है, इस वजह से जिंदगी गुजारता है। रब पालने वाला है, एक नौकरी नहीं तो हजार नौकरियां रहेंगे, एक तनख्वाह नहीं हजार तनख्वाहें रहेंगे। ये सारे जराए हैं, अल्लाह जरिया भी देता है, उस जरिए से परवरिश भी करता है। अगर एक जरिया छूट जाए, अल्लाह के पास दूसरे जरिए की कमी नहीं है। और बगैर जरिए के भी पालना अल्लाह को कोई बार नहीं है, अल्लाह को बगैर जरिए के पालना कोई बार नहीं है। बगैर दौलत के भी अल्लाह पालता है, बगैर नौकरी के भी अल्लाह पालता है, बगैर तिजारत के भी अल्लाह पालता है, बगैर तनख्वाह के भी अल्लाह पालता है। बड़े बड़े नबियां, बड़े बड़े सहाबा करके बताए हैं अपनी जिंदगी में, देखो कैसा अल्लाह पालने वाला है। ये ईमान है मेरे दोस्त, अल्लाह को पालने वाला समझो। अपने नौकरियों पर, तिजारतों पर, तनख्वाहों पर, पैसे पर भरोसा नहीं, भरोसा अल्लाह की जात पर होना चाहिए कि ये सिर्फ एक जरिया है, लेकिन हकीकत में पालने वाला मेरा परवरदिगार है। ये जरिया रहो या ना रहो कोई फर्क नहीं, मेरा पालने वाला तो मेरा रब मेरे साथ है। अब सवाल ये पैदा होता है, भाई अल्लाह पालने वाला है तो नौकरी करना कहीं को छोड़ देना, घर में बैठ जाना क्या, तनख्वाह लेना कहीं को नहीं लेना छोड़ देना, ये सवाल शैतान डालता है। कौन डालता है? शैतान हमारे दिलों में वसवसा डालता है। शैतान क्या करता है, जब अल्लाह पालने वाला है तो ये सब तनख्वाह लेना क्यों, अल्लाह पालने वाला है तो नौकरी करना क्यों, अल्लाह पालने वाला है तो तिजारत करना क्यों। नहीं, अल्लाह ये कहता है, ऐ मेरे बंदे नौकरी कर, तिजारत कर, कमा, कितना कमाना चाहता है कमा, लेकिन अपनी कमाई पर भरोसा मत कर, अपनी कमाई पर यकीन मत कर, यकीन मेरे ऊपर कर, मेरी जात पर कर कि मैं पालने वाला हूँ। कमाने से रोका नहीं, बिजनेस करने से रोका नहीं, पैसा जमाने से रोका नहीं। रोका किस बात से गया है? अल्लाह फरमाता है कि मैंने तुझको कमाने से मना नहीं किया, मैंने तुझको नौकरी करने से मना नहीं किया, दुकान चलाने से मना नहीं किया, माल जमा करने से मना नहीं किया, लेकिन ऐ मेरे बंदे भरोसा इस पर मत कर, भरोसा मुझ पर कर, मैं पालने वाला हूं। आज हर मुसलमान को यही फिक्र है, कैसा पलना, कैसा पलना। अगर किसी के घर में बेटी पैदा हो जाए तो अब तो कयामत आ जाएगी उसके ऊपर, भाई बेटी हो गई, बेटा हो तो अच्छा रहता था, कटनम लाता था आगे चल के, अब ये तो बेटी है, इसको तो कटनम देना पड़ता है, जहेज देना पड़ता है, शादी ब्याह करना पड़ता है, लाखों लाखों रुपए खर्च होंगे, बेटी पैदा हो चुकी है। किसने दिया बेटी? बेटी देने वाला कौन है? क्या हमारे हाथ में है? बोलिए, हमारे हाथ में है? नहीं। अल्लाह ताला फरमाते हैं, यह बोली मैं यशाउ विनासा व यह बोली मैं यशाउ ज़ुकूर, ऐ मेरे बंदो मैं जिसको चाहता हूँ बेटा देता हूँ, मैं जिसको चाहता हूँ बेटी देता हूँ। वह जहाँ मैं यशाउ अकीमा, और जिसको चाहता हूँ ना बेटी देता हूँ ना बेटा देता हूँ, वैसे ही बे औलाद रख देता हूँ। यह अल्लाह की मर्जी है, हम कौन अल्लाह की मर्जी में बोलने वाले हैं। बेटी अगर पैदा हो गए तो क्यों फिक्र कर रहे हैं? फिकर क्यों हो रही है? शादी करना पड़ता होगा, अल्लाह पर क्यों नहीं भरोसा है? बेटी अगर पैदा होते ही अपने रब को क्यों नहीं बोल दिया, अय अल्लाह ये तेरी बंदी है, ये तेरी अमानत है, ये तेरी मिल्क है, तूने अपनी बंदी को मेरे घर में भेजा है, अब इसका इंतजाम और उसकी परवरिश भी तू ही करने वाला है। कभी अल्लाह को बोला हमने? नहीं। कभी हमारी बीवी को बोला, अय बीवी तेरा पालने वाला मैं नहीं, तेरा पालने वाला तेरा रब है, जो कुछ मांगना हो तो अपने रब से मांग, कभी बोला? नहीं। हमको खुद अल्लाह पर भरोसा नहीं तो हम बीवियों को क्या अल्लाह की बात बताएंगे? हमको खुद अल्लाह की जात पर भरोसा नहीं तो बीवी को क्या बताएंगे कि अल्लाह रब है? खबर में जाने के बाद यही सवाल होगा, तुम्हारा रब कौन है वो बताओ, तुम्हारा पालने वाला कौन है वो बताओ, तुम्हारा अकीदा और यकीन किस पर था वो बताओ। कब्र में रखते ही पूछेंगे, जब बंदे को कब्र में दफना दिया जाएगा ना, फरिश्ते आएंगे इंसान के पास, आकर पूछेंगे मन रब्बू का, तेरा रब कौन है बता, रब पालने वाले को कहते हैं, तेरा पालने वाला कौन है बता। हम दुनिया में किसको पालने वाला समझे? नौकरी मुझे पालती है, तिजारत मुझे पालते हैं, पैसा मुझे पालता है, माल और दौलत मुझे पालते हैं, नौकरी पालती है, दुकान पालती है, बिजनेस पालता है। जबान से नहीं बोलते, दिल में यकीन होता है, नौकरी नहीं करा तो कैसा, तिजारत नहीं करा तो कैसा, दौलत नहीं कमाया तो कैसा। भाई दौलत कमाइए बराबर, रोज 1 करोड़ रुपए कमाइए, अल्लाह ने मना नहीं किया। मना किस बात से है? मना इस बात से है कि माल पर, दौलत पर, नौकरी
नौकरी पर, तनख्वाहों पर भरोसा नहीं, भरोसा अपने परवरदिगार पर होना चाहिए। भरोसा किस पर होना चाहिए? अपने रब पर भरोसा होना चाहिए। जो अपने रब पर भरोसा करता है, अल्लाह उसको ऐसे जगह से रिस्क देता है जहां से उसका गुमान भी नहीं होता है। एक वाक्या बताता हूं आपके सामने, हम इससे पहले भी सुन चुके हैं, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का वाक्या। इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जो बीवी थी हजरत हाजिरा, दूसरी बीवी हजरत हाजिरा अलैहिस्सलाम, उनसे लड़का हुआ हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम। माँ और बेटे दोनों हैं, अभी बेटा गोद में है, दूध पीता बच्चा है इस्माईल अलैहिस्सलाम। अल्लाह तबारक व तआला ने हुक्म दिया, ऐ इब्राहिम तुम अपनी बीवी और बच्चे को लेके जाकर मक्का में छोड़ के आ जाओ। ये फलस्तीन और फलस्तीन की तरफ इस तरफ रहने वाले थे इब्राहिम अलैहिस्सलाम, तो वहाँ से मक्के को जाना है, मक्के में छोड़ के आ जाना है। उस वक्त अब जैसा मक्का था वैसा नहीं था, उस वक्त एक इंसान भी मक्के में उस वक्त नहीं रहता था। वहाँ की ज़मीन ऐसी है, मक्के की ज़मीन, अगर ज़मीन को खोद कर बीज बोया जाए तो वहाँ से झाड़ भी नहीं निकलता, वैसी ज़मीन थी उस वक्त। ना वहाँ पर झाड़ उगता है, ना वहाँ पर चावल उगता है, ना वहाँ पर गेहूँ उगता है, ना वहाँ पर कोई अनाज उगता है, ना वहाँ पर पानी के कोई तालाब है, ना वहाँ पर खाने पीने की कोई चीज़ें हैं, कुछ नहीं। ना राशन है, ना पानी है, ना झाड़ है, ना खजूर है, ना अनार है, कुछ नहीं है। खाना पीना कुछ नहीं है, सिर्फ एक मैदान ही मैदान है, रेगिस्तान ही रेगिस्तान है, और धूप है, इंसान भी नहीं रहता वहाँ पर। परिंदे भी वहाँ पर जाने से अपने आप को बचाते हैं, परिंदा भी नहीं जाता वहाँ, ऐसा खतरनाक, ऐसी खतरनाक ज़मीन थी मक्का। तो अल्लाह ताला इब्राहिम अलैहिस्सलाम को कहते हैं, इब्राहिम मेरा यह हुक्म है, जाओ अपने बीवी को और दूध पीते बच्चे को मक्का में अकेले छोड़ कर आ जाओ। अगर हम होते इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जगह पे तो क्या करते थे? अल्लाह को पलट के बोलते थे, अल्लाह वहाँ पे पालने वाला कौन भी नहीं है, कैसा मेरे बीवी बच्चे पालेंगे पलेंगे, वहाँ पे खाना नहीं है, पानी नहीं है, मेरे बीवी बच्चे कैसा जिंदा रहेंगे, मर जाएंगे। हम होते तो यही बोलते थे, लेकिन वो हमारी तरह नहीं थे, वो अल्लाह वाले थे। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ईमान वाले थे, उन्होंने अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म पर अपने बीवी को और अपने बच्चे को लेके जाकर मक्के में छोड़ कर वापस आ गए। बीवी पूछती है, अगर हमारे बीवी को ऐसा छोड़ के आया तो खामोश रहती? हाजरा अलैहिस्सलाम ये भी अल्लाह वाली है, ये भी अल्लाह की बंदी है, ये भी ईमान वाली बंदी है, ये पलट कर पूछती हैं, ऐ इब्राहिम हमको यहाँ पर अकेले छोड़ के आप चले जा रहे हैं, ना यहाँ पर खाना है, ना यहाँ पर पानी है, ना यहाँ पर इंसान है, ना यहाँ की ज़मीन में उगाने की सलाहियत है, झाड़ भी यहाँ उगता नहीं है, हमको यहाँ पर किसके भरोसे पर छोड़ कर जा रहे हैं वो तो बताइए। इब्राहिम अलैहिस्सलाम जवाब देते हैं, ऐ हाजिरा अल्लाह का हुक्म है कि तुमको यहाँ पर छोड़ कर चला जाऊँ, मैं तुमको अल्लाह के भरोसे पर छोड़ कर जा रहा हूँ। अगर आज कोई ऐसा काम करे तो हम उसको बेवकूफ़ कहेंगे, दीवाना कहेंगे, कभी क्या पागल है अपने बीवी बच्चों को ऐसा जगह छोड़ कर आ गया। नहीं, वो अल्लाह वाले थे, वो नबी थे, वो ईमान वाले थे, अल्लाह ने उनको कहा छोड़ कर आ जाओ, वो अल्लाह पे भरोसा करके छोड़ के आ गए। हमारी बीवी होती तो वहीं पर न जाने हमारा क्या आलम कर देती थी, लेकिन वो बीवी भी कैसी थी? वो अल्लाह वाली बीवी थी, अल्लाह की बंदी थी, ईमान वाली बंदी थी। उसने पलट कर कहा, ऐ इब्राहिम जब तुम अल्लाह के भरोसे पर छोड़कर जा रहे हैं तो खुशी से जाइए, हमारा परवरदिगार हमको पालने के लिए तैयार है। हमारी बीवी बोलती है ऐसा? नहीं बोलती। हमारी बीवियों का भरोसा ऐसा है अल्लाह पर? नहीं। हमारी बीवियों का भरोसा हम पर है कि हमारे शौहर हमको पालते हैं, शौहर नहीं पाले तो कैसा? बच्चे बोलते हैं बाबा नहीं पाले तो कैसा? लेकिन अल्लाह वाले ऐसा नहीं बोलते, ईमान वाले ऐसा नहीं बोलते, ईमान वाले ये बोलते हैं कि रब नहीं तो कैसा। जब मक्का में छोड़कर चले गए हाजिरा अलैहिस्सलाम को और इस्माईल अलैहिस्सलाम को अकेले छोड़कर चले गए, ना खाना है साथ, ना पानी है साथ, ना खजूर है, ना अनार है, ना मेवा है, पानी भी नहीं है, धूप है, और मक्के की धूप कितनी खतरनाक। ये हमारे यहाँ पर इस शहर में कोई धूप, ये धूप कोई धूप नहीं, मक्कतुल मुकर्रमा के उस शहर की धूप बड़ी खतरनाक थी, कोई इंसान भी नहीं है। चलो भाई कोई इंसान होता हम उससे कुछ खाना उधार मांग लेंगे, कुछ पानी उधार मांग लेंगे, कुछ कर्ज ले लेंगे, ना कोई इंसान है। इस पूरे मक्का में सिर्फ दो लोग हैं, एक हाजिरा है और एक हाजिरा का बेटा इस्माईल है। किसके भरोसे पे है? अल्लाह के भरोसे पे है। वहाँ पर पैसों पर भरोसा नहीं किए थे, शौहर पर भरोसा नहीं किए थे कि शौहर पालते, नहीं, अल्लाह पर भरोसा था कि अल्लाह पालने वाला है। जब इस्माईल अलैहिस्सलाम को भूख लगी, प्यास लगी, प्यास से आप तड़प रहे हैं, बच्चे हैं, बचपने में दूध पीते बच्चे हैं,
नबी हैं, आगे चलकर इनको नबी बनना है, एड़ियां लगड़ रहे हैं, पैर लगड़ रहे हैं, तड़प रहे हैं प्यास की वजह से, पानी कहीं नजर नहीं आता। हाजिरा अलैहिस्सलाम दौड़ते हैं, यहाँ पर एक पहाड़ है, दूसरी तरफ एक पहाड़ है, इसका नाम सफा है और इसका नाम मरवा है, दो पहाड़ हैं। जो लोग हज किए हैं, मक्के को गए हैं, उनको मालूम है दो पहाड़ हैं, एक सफा और एक मरवा, दोनों के बीच में इस्माइल अलैहिस्सलाम और हाजिरा अलैहिस्सलाम है। जब इस्माइल अलैहिस्सलाम को प्यास लगती है तो माँ परेशान हो जाती है, माँ को तकलीफ होती है कि मेरा बेटा प्यासा मर रहा है, अब क्या किया जाए, पानी की तलाश करती है, कभी सफा पर जाकर देखती है कि कहीं पानी मिल जाए, लेकिन पानी नजर नहीं आता, फिर पहाड़ उतरकर यहाँ पर आकर फिर ये पहाड़ चढ़ती है, मरवा चढ़ती है, 7 मरतबा दोनों पहाड़ों के दरमियान चक्कर लगाती है, 7 मरतबा। अल्लाह को बड़ा पसंद आता है, मेरी बंदी मुझ पर भरोसा कर रही है, मेरी बंदी का भरोसा मेरे ऊपर है, अल्लाह को वो अदा इतनी पसंद आ गई, क़यामत तक आने वाले हर मुसलमान पर जरूरी कर दिया कि अगर तुम जब कभी हज को आओ तो मेरे हाजरा की तरह किया करो, जैसा मेरी हाजरा मेरी बंदी ये दो पहाड़ों के दरमियान चक्कर लगाया करती थी, वैसा तुम भी यहाँ पर आओ तो ये दो पहाड़ों के दरमियान चक्कर लगाया करो, दौड़ा करो, क्योंकि मेरी हाजरा का वो अमल मुझे पसंद आ गया है। अल्लाह पर भरोसा करने वाले की हर अदा अल्लाह को पसंद आती है। जब 7 चक्कर लगा लिया लेकिन पानी का कहीं नामो निशान नहीं आया, अल्लाह ने देख लिया मेरी बंदी का भरोसा मेरे ऊपर है, मेरी बंदी का तवक्कुल मेरे ऊपर है, मेरी बंदी मुझे पालने वाला समझती है, तो लिहाजा अल्लाह ने क्या किया, इस्माइल अलैहिस्सलाम के पैरों से जमजम का कुआं निकाल दिया, क़यामत तक के लिए आज वो कुआं जारी और सारी है, जो भी मुसलमान वहां जाता है वहां के पानी से फैज हासिल करता है। क्या हमारे अकल में बात आ सकती, किसी बच्चे के पैरों से पानी निकलता हुआ कभी हमने देखा, क्या इस पर कोई यकीन कर सकता है, क्या हमारा गुमान पहुंच सकता है? नहीं, जो अल्लाह पर भरोसा करता है अल्लाह उसको बेगुमान रिस्क अता करता है। अब देखो इस्माइल अलैहिस्सलाम को पानी कैसा दिया, बेगुमान, किसी के ज़हनों गुमान में भी आ नहीं सकता कि बच्चे के पैर से कैसा पानी निकलेगा, लेकिन अल्लाह ने करके बता दिया है, अल्लाह ये बता दिया है जो मुझ पर भरोसा करता है मैं उसको इस तरह से रिस्क देता हूँ। और पानी निकाला तो निकाला, कैसा निकाला, सिर्फ एक दो वक्त के लिए नहीं, क़यामत तक के लिए उसको जारी और सारी कर दिया, आज भी वो कुआं जारी है, सारी दुनिया उससे पानी पीती रहे लेकिन वो पानी कभी ख़त्म होने वाला नहीं है। क्यों? एक अल्लाह की बंदी ने अल्लाह पर भरोसा किया था, अल्लाह ने उस भरोसे के बदले में जमजम का कुआं जारी कर दिया है। अल्लाह पर भरोसा ऐसा होता है, तो मुसलमान का अकीदा क्या होना चाहिए, मेरा पालने वाला मेरा रब है। मुसलमान का यकीन क्या होना चाहिए, मेरा रब मेरे साथ है, वो मुझे पालता है, वो रिस्क देने वाला है, उसकी वजह से मैं पलता हूँ, कोई दूसरी चीज़ पाल नहीं सकती, कोई दूसरी चीज़ पाल नहीं सकती। ये सब जरिया है, नौकरी हम करते हैं ये जरिया है सिर्फ, लेकिन ये जरिया नहीं पालता, अल्लाह पालता है। अगर अल्लाह हमारे हाथों में कुव्वत ले ले, नौकरी किससे करते, हाथों से करते ना, नौकरी कैसे करते हैं, हाथों से नौकरी करते हैं। अगर हाथों में ये जो कुव्वत है, हाथ उठा रहे हैं, कुव्वत है ना, ताकत है, अगर ये ताकत अल्लाह छीन लिया तो क्या करेंगे, कैसे नौकरी करेंगे? हम देख रहे हैं नज़र से, अपनी आँख से, ये देखतापन कौन दिया है, आँख हमारी है, हमारी आँख के अंदर ये जो नज़र है, देखतापन है, ये कौन दिया है? अगर अल्लाह अंधा बना देता तो क्या नौकरी कर सकते थे? अगर अल्लाह बहरा बना देता तो नौकरी कर सकते थे? अगर अल्लाह हाथ पैर से कुव्वत निकाल दिया तो क्या करते थे, नौकरी कर सकते थे? नहीं कर सकते थे। तो किसने, किसके जरिए, किसकी कुव्वत से नौकरी कर रहे हैं? नौकरी भी कर रहे हैं तो अल्लाह की मदद से कर रहे हैं, तिजारत भी कर रहे हैं तो अल्लाह की मदद से कर रहे हैं, दुकान चला रहे हैं तो अल्लाह की मदद से चला रहे हैं। मानने वाला हमारा परवरदिगार है, ये सब जरिया है बस, ये दुनिया में जरिया है, इसके जरिए कोई पलता नहीं, आज तक पला नहीं। अल्लाह की बंदी हाजिरा अल्लाह पर भरोसा की थी, अल्लाह ने बेगुमान उनको रिस्क अता कर दिया। इसी तरह एक बड़े अल्लाह वाले गुजरे, इससे पहले भी मैंने ये वाकया सुनाया, फिर सुनाता हूँ। हजरत हातिम असम रहमतुल्लाह अलैह का नाम था, हातिम असम, ये बड़े अल्लाह वाले थे, बड़े ईमान वाले बंदे थे, औलिया अल्लाह में से इनका शुमार है, अल्लाह के दोस्त थे। अल्लाह अपने बंदों से दोस्ती करता है, अल्लाह अपने बंदों से बात करता है, लेकिन हम उस मुकाम के नहीं हैं, जो वो मुकाम के लोग हैं उनसे बात करता है। अल्लाह के ये दोस्त थे हजरत हातिम असम, इनका नाम था रहमतुल्लाह अलैह। इनके ज़माने में जिहाद का मौका था तो इनको जंग पर जाना था, 4 महीनों की जंग थी, तो ये घर तशरीफ लाए, लाकर अपने बीवी से कहने लगे, अरे बीवी मैं जंग करने के लिए, जिहाद करने के लिए जा रहा हूँ, 4 महीने के बाद आऊँगा, कितना राशन पानी होना बोलो, मैं लेकर चले जाता हूँ।
हमारी बीवी होती तो क्या बोलती थी, हमारी बीवी होती तो क्या बोलती थी, ठीक है इतना राशन दे दो, इतना पानी दे दो, इतने 1000 रुपए दे दो और आप चले जाओ, ये बोलती थी हमारी अगर बीवी उस जमाने में होती तो। लेकिन उनकी बीवी भी अल्लाह वाली थी, उनकी बीवी भी ईमान वाली थी, हमारे बीवियों के जैसा नहीं, हमारे बीवियों को ईमान नहीं, वो उनका ईमान, हम खुद हमको ईमान, हमारी हालत ईमान वाली हालत नहीं, तो बीवियों को कहाँ से ईमान आएगा। लेकिन वो अल्लाह वाले थे, उनकी बीवी भी अल्लाह वाली थी, वो ईमान वाले थे, उनकी बीवी भी अल्लाह वाली ईमान वाली थी। उन्होंने कहा अय मेरे शौहर, अय हातिम, आप मुझसे राशन और पानी पूछ रहे हैं, ठीक है मेरी जिंदगी के जितने दिन बाकी है उतने दिन का राशन पानी देकर चले जाओ, मेरे दिन, मेरी जिंदगी के जितने साल बचे हुए हैं, जितने दिन बचे हुए हैं, जितने दिन तक मैं जिंदा रहूंगी उतना राशन पानी देकर चले जाओ। तो हातिम रहमतुल्लाह अलैह पलट कर पूछते हैं आई बीबी ये कैसे मालूम होगा कि कौन कितने साल जिएगा, वो तो अल्लाह को मालूम है, मौत और हयात अल्लाह के हाथ में है, कब मौत आती मालूम नहीं, मुझे मालूम नहीं कि तुम कितने साल जीने वाले हैं, तो लिहाजा ये मैं कैसे कह सकती हूँ। तो शौहर, तो बीवी पलट कर जवाब देते हैं अय शौहर, जब तुमको मालूम ही नहीं है कि मैं कितने साल जीने वाली हूँ तो फिर तुम मुझे पाल कैसे सकते हो, तुमको मालूम ही नहीं है कि मेरी जिंदगी कितने दिन है तो तुम मुझे पाल कैसे सकते हो, आप खुशी से जंग पर चले जाइए, जिहाद पर चले जाइए, राशन और पानी देने की आपको जरूरत नहीं है, मेरा पालने वाला परवरदिगार मेरे साथ है। हमारी बीवी बोलती है साहब, नहीं बोलती, क्यों, हमने उसको सिखाया नहीं है। कौन सिखाना बीवी को, बीवी को दीन कौन सिखाना, शौहर सिखाना, बीवी को दीन शौहर सिखाना, बीवी को ईमान शौहर सिखाना, हमारा खुद ईमान नहीं है तो हम बीवियों को क्या सिखाएंगे। उनका भरोसा कैसा था, देखिए अल्लाह की जात पर, एक औरत है, एक औरत है, लेकिन भरोसा अल्लाह की जात पर कैसा है, अय मेरे शौहर आप जाइए जंग के ऊपर, 4 महीने ने कितने भी साल गुजर जाएं, आप फिक्र मत कीजिए क्योंकि मेरा पालने वाला मेरा रब मेरे साथ है। उनके शौहर जंग पर चले जाते हैं, हजरत हातिम असम रहमतुल्लाह अलैह, ये बीवी घर में अकेली है। अब अड़ोस पड़ोस की औरतें रहती ना, सहेलियां रहती हैं, अड़ोस पड़ोस की औरतें रहती, ये पड़ोसियों को बड़ी फिक्र रहती है बाजू घर में क्या हो रहा, अपने घर की फिक्र नहीं रहती, बाजू घर की कैफियत होना होता है। तो पड़ोस की औरतें फौरन जल्दी जल्दी इनके घर में आ गई, हजरत हातिम के घर में आ गई। हातिम तो चले गए जंग पर, चले गए जिहाद पर, बीवी घर में है, आकर बीवी से पूछते हैं कि भाई तुम्हारे शौहर घर को, घर छोड़कर जिहाद के लिए चले गए हैं, तुम्हारे शौहर जंग करने के लिए चले गए हैं, कितना राशन पानी देकर गए, कितने रुपए देकर गए। तो वो जवाब देती हैं, एक औरत जवाब दे रही है, अपने पड़ोसी औरतों को जवाब दे रही है, अरे मेरा शौहर मुझे क्या पालेंगे, वो खुद रिस्क खाने वाले थे, रिस्क खाने वाला रिस्क दे कैसे सकता है, रिस्क खाने वाला रिस्क कैसा देता है, वो खुद रिस्क खाने वाले थे, जो रिस्क खाने वाला था वो चला गया, रिस्क देने वाला मेरे साथ है, जो रिस्क खाने वाला था वो चला गया लेकिन रिस्क देने वाला परवरदिगार वो मेरे साथ है, वो कहीं गया नहीं है और कहीं जाता भी नहीं है। अल्लाह कभी अपने बंदे को भूखा नहीं रखता, किसी वजह से अगर भूखा रखा भी तो अल्लाह उसको परवरिश करता है, पालता है, उसके मुकामात को बुलंद करता है। तो भरोसा क्या था, भरोसा क्या था, अल्लाह मेरा पालने वाला है, ये भरोसा होना चाहिए था, लेकिन हमारा भरोसा हट गया अल्लाह की जात पर से, इस वजह से हमारी जिंदगी में परेशानियां आ चुकी, परेशानी, हर मुसलमान परेशान। क्यों परेशान है, आप किसी से पूछे भाई आप कितना कमाते हैं, 20,000 तनख्वाह है भाई, 20,000, 25,000 तनख्वाह है, 30,000 तनख्वाह है भाई, 30,000 तनख्वाह है तो बड़े मजे से जिंदगी गुजर रही होंगी आपकी। अगर किसी 30,000 कमाने वाले को आप पूछिए जाकर भाई आपकी तनख्वाह 30,000 है, 40,000 है, 50,000 आपकी तनख्वाह है, बड़े मजे से जिंदगी गुजार रहे होंगे आप, बादशाहों की जिंदगी गुजार रहे होंगे, तो यही जवाब मिलेगा कहाँ भाई हाल जरा टाइट है, टेंशन आप बहुत है, जिंदगी सीधा गुजरते हैं। 50,000 कमाने वाला 1,00,000 कमाने वाला भी वही बोलता कि बड़ी बड़ी टेंशन है, बड़े परेशान है भाई, 1,00,000 आप महीना भर कमा रहे हैं तो फिर टेंशन की क्या बात है, परेशानी की क्या बात है। परेशानी क्यों आई आपको, इस वजह से परेशानी आई कि पैसे पर भरोसा किया, आपने रब पर भरोसा ना किया। अगर रब पर भरोसा करता तो 1,00,000 की जरूरत नहीं है, महीने में 100 रुपए भी अगर आपको मिलते तो अल्लाह पालता था, पाल के नहीं बताया अल्लाह, सहाबा किराम को नहीं पाला, अल्लाह वालों को पाल कर नहीं बताया, अहले बैत अतहार को पाल कर नहीं बताया। हमारे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो सहाबा थे क्या नौकरी करते थे, नौकरी नहीं थी, पैसे नहीं थे, गरीब थे, लेकिन अल्लाह ने पाल कर बताया नहीं बताया। अल्लाह को पालने वाला समझो तो अल्लाह ज़रूर पालता है, अगर हम पैसे को, नौकरी को, तिजारत को, तनख्वाह को पालने वाला समझेंगे तो फिर अल्लाह तबारक व तआला हमारी मदद नहीं करता, हम परेशान के परेशान ही रहते हैं। तो लिहाजा हर मुसलमान आज परेशान है, क्यों परेशान है, अपने रब को पालने वाला नहीं समझा इस वजह से परेशान है, अगर रब को पालने वाला समझता तो खुदा की कसम कभी परेशान नहीं होता था।
कभी परेशान नहीं होता था, क्यों? पालने वाला अल्लाह है। पालने वाला कौन है? अल्लाह है। तो लिहाजा हम सबको ये चाहिए कि हम मुसलमान हैं तो हमको ईमान हासिल करना है। क्या है वो ईमान? अल्लाह मेरा पालने वाला है, ये ईमान, ये भरोसा हमको आना चाहिए। हर हाल में अल्लाह पालने वाला है, हर हाल में अल्लाह हमारा रब है, हर हाल में अल्लाह हमारा राजिक है। हम दुनिया की किसी भी कोने में चले जाएं, हमारा पालने वाला हमारे से गाफिल नहीं है, वो हमारे साथ है। फिर जरिया नौकरी करना, तिजारत करना, ये क्या है? ये सिर्फ एक जरिया है, भरोसा इस पर नहीं। भरोसा किस पर? भरोसा अल्लाह की ज़ात पर होना चाहिए, भरोसा अपने रब पर होना चाहिए, भरोसा अपने परवरदिगार पर होना चाहिए। शैतान क्या करता है? हमारे दिल से वो भरोसे को छीन लेता है। हम समझते हैं शैतान नमाज पढ़ने से रोकता, नहीं, शैतान आज तक किसी को नमाज पढ़ने से नहीं रोका, उसको जरूरत ही नहीं है, वो कहीं क्यों रोकेगा। शैतान नमाज पढ़ने से नहीं रोकता, शैतान रोज़ा रखने से नहीं रोकता, शैतान हज करने से नहीं रोकता। शैतान रोकता किस बात से है? अल्लाह पे भरोसा करने से रोकता है। शैतान अल्लाह पर भरोसा करने से रोकता है, हमारे दिल में बेईमानी डालता है। बेईमानी क्या है? ईमान ये है कि अल्लाह पर भरोसा करो, बेईमानी ये है कि अल्लाह पर भरोसा नहीं है। अल्लाह पर भरोसा नहीं है तो बेईमान है, और अल्लाह पर भरोसा है तो ईमान वाला है। शैतान ईमान को चुराता है, हमारी नमाजों को रोज़ों को नहीं चुराता। हमारे नमाजों से शैतान को कोई ताल्लुक नहीं, हमारे रोज़ों से शैतान को कोई ताल्लुक नहीं। शैतान को क्या होना? हमारा ईमान शैतान चुराता है, हमको ईमान वाला बनना नहीं देता, हमको ईमान वाला बनने नहीं देता। ईमान क्या चीज़ है? अल्लाह मेरा पालने वाला। ये अकीदा अगर किसी के अंदर आ जाए तो सबसे पहले उसको बेफिक्री पैदा हो जाती है, बेफिक्री, टेंशन फ्री रहता है। आज कौन नहीं चाहता भाई मैं बड़े मज़े से ज़िंदगी गुजारना, कोई टेंशन नहीं रहना, बड़ी आसानी से ज़िंदगी गुजारना। तो ज़िंदगी आसानी से गुजरने का तरीका क्या है? तरीका एक ही है, अपने रब पर भरोसा करो, बड़ी आसानी से ज़िंदगी गुजरती है। एक मिसाल मैंने इससे पहले भी दिया है, एक बाप और बेटा अगर घर से निकल कर कहीं जा रहे हैं, बेटे के जेब में एक रुपया नहीं है, बेटे के जेब में पैसे नहीं है, लेकिन उसको भरोसा क्या है? मेरा बाप मेरे साथ है। भरोसा है नहीं है, मेरा बाप मेरे साथ है। अगर कोई चीज़ होना है तो बाप को बोल देगा अब्बा मुझे ये चीज़ दिलाइए। वो चीज़ है 100 रुपए की, इसके जेब में 1 रुपया भी नहीं है, लेकिन 100 रुपए की चीज़ ले रहा है और बाप लेकर दिला रहा है। बेटे को क्या भरोसा है? मेरे पास तो कुछ है नहीं, लेकिन मैं जिसके साथ हूँ उसके पास सब कुछ है, मेरा बाप मेरे साथ है, उस पर उसको भरोसा है, तो लिहाजा वो अपने बेटे को दिलाता है। ये तो एक मिसाल है समझाने के लिए। जैसा एक बेटे को अपने बाप के साथ होने का यकीन होता है, उतना यकीन भी मुसलमान को अल्लाह साथ होने का नहीं है। हमको यकीन नहीं है अल्लाह साथ होने का। अल्लाह बोले तो हम समझते हैं अर्श के ऊपर बैठ के है, अल्लाह बोले तो हम समझते हैं खाने काबा के अंदर है, अल्लाह बोले तो हम समझते हैं मस्जिद के अंदर है। नहीं, हम जहाँ चले जाएँ वहाँ हमारा रब परवरदिगार हमारे साथ है। हमको पालने वाला साथ रहकर पालता है, लेकिन हमको नज़र नहीं आता। तो लिहाजा अगर अपनी ज़िंदगियों से टेंशन को और परेशानी को दूर करके बेफिक्र होना चाहते हो तो उसका एक ही रास्ता है कि अल्लाह पर भरोसा करो। नौकरी पर, तिजारत पर, दौलत पर भरोसा नहीं, कमाओ कितना कमाना है कमाओ, लेकिन भरोसा अल्लाह पर। नौकरी करो, कितनी नौकरियां करते करो, लेकिन भरोसा अल्लाह पर। कितनी दुकानें लगाते लगाओ, लेकिन भरोसा अल्लाह पर। कितना कुछ करते करो कमाओ, लेकिन भरोसा अल्लाह पर। जब अल्लाह पर मुसलमान भरोसा करता है, अल्लाह उसको आज़ाद, यानी टेंशन से और फिक्र से आज़ाद कर देता है और उसको बेगुमान रिस्क देता है, बेगुमान रिस्क देता है। एक वाकया छोटा बताकर अपनी बात में ख़त्म कर रहा हूँ। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की माँ, ईसा अलैहिस्सलाम की वालिदा हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम, मरियम, अभी ईसा अलैहिस्सलाम पैदा नहीं हुए थे, मरियम अलैहिस्सलाम की जो माँ थी, ईसा अलैहिस्सलाम की नानी, ईसा अलैहिस्सलाम की नानी समझिए, मरियम अलैहिस्सलाम की वालिदा, उन्होंने जब वो हमल से थी तो उस वक्त अल्लाह से दुआ किए थे, ऐ अल्लाह कि ये जो मेरे पेट के अंदर बच्चा है, अगर ये सही व सलामत अगर रहेगा तो मैं इसको तेरी राह में दे दूंगी, मैं इसको तेरी राह में दे दूंगी, ये तेरे दीन की खिदमत करेगा। वो समझे थे कि लड़का पैदा होगा, लेकिन आप देखिए लड़की पैदा हुई, मरियम अलैहिस्सलाम लड़की पैदा हुई, तो उन्होंने कहा इन्नी वज़अतुहा उन्सा, अय अल्लाह मैं तो समझी थी लड़का पैदा होता, लेकिन अब लड़की पैदा हुई है, अब ये लड़की को अल्लाह की राह में कैसा दें? लेकिन चूंकि अल्लाह से बोल दिए थे लड़की को जो भी हमल में है वो अल्लाह को दे देंगे, तो लिहाजा उन्होंने क्या किया, लड़की को तालीम और तरबियत के लिए मस्जिद के अंदर, उस ज़माने में तो औरतों को मस्जिद में आना मना नहीं था, मस्जिद के अंदर एक छोटा सा कमरा कोने में बनाकर मेहराब के अंदर
उनको मरियम अलैहिस्सलाम को वहाँ पर रख दिया और हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम को उनकी कफालत पर मामूर कर दिया। अब हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम उनके मामू थे, गालिबन मरियम अलैहिस्सलाम के मामू थे, तो वो क्या करते थे, आते और मरियम अलैहिस्सलाम के कमरे में जाकर कुछ रिस्क वगैरह खाना पीना दे देते और फिर कमरा बंद करके चले आते थे, उनके अलावा फिर कमरे में कोई नहीं जाता था। कुरान में आता है ये वाक़िया तीसरे पारे में। एक मरतबा ऐसा हुआ, हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम मरियम अलैहिस्सलाम को खाना पीना देने के लिए दरवाज़ा खोल कर जाते हैं, दरवाज़ा खोल कर देखें तो क्या है, पहले से वहाँ पर रिस्क रखा हुआ है, पहले से वहाँ पर ऑलरेडी मेवा रखा हुआ है, वो भी कौन सा फल, बेमौसम फल है, बेमौसम, वो फल का मौसम नहीं है लेकिन बेमौसम फल वहाँ पर रखा हुआ है। जैसा कि एक मिसाल, अब आम का सीज़न नहीं है ना, मैंगो सीज़न नहीं है, अब इस सीज़न में अगर कोई आम खा रहा है तो बड़ी ताज्जुब से देखेंगे कि अब ये सीज़न नहीं है, आपके पास ये आम कहाँ से आया, अब आम का सीज़न नहीं है, तो बेमौसम फल कोई देखता है तो ताज्जुब करता है, इंसान की फितरत से आदत है। तो इसी तरह मरियम अलैहिस्सलाम के कमरे में जब गए तो फल था और वो भी बेमौसम फल था, तो ज़करिया अलैहिस्सलाम को ताज्जुब हुआ, ये भी अल्लाह के पैगंबर है, ताज्जुब हुआ, पूछने लगते हैं, ऐ मरियम मेरे अलावा तो यहाँ पे कोई नहीं आता, कमरे को लॉक करके जाता हूँ मैं, कमरे की चाबियाँ मेरे पास होती है, मेरे अलावा तुम्हारे पास कोई आता जाता नहीं है, फिर ये फल कहाँ से आया और वो भी बेमौसम फल है। चलो भाई मौसम वाला फल है तो कोई आकर रख दिया, बोलेंगे बेमौसम फल है, ये फल कहाँ से आया। तो मरियम अलैहिस्सलाम ईसा अलैहिस्सलाम की माँ क्या जवाब देती है, वो भी ईमान वाली बंदी थी, हमारे तरह नहीं, हम तो ईमान का नामो निशान भी हमारे पास नहीं है, वो ईमान वाली बंदी थी, उन्होंने क्या जवाब दिया, हाज़ा मिन इंदिल्लाह इन्नल्लाह यरज़ुकु मन यशाउ बिग़ैर हिसाब, ऐ मामूजान ये जो बेमौसम फल तुम देख रहे हो ये अल्लाह की तरफ से है, बेशक अल्लाह जिसको चाहता है बगैर हिसाब के रिस्क देता है। कैसा पहुँचाया अल्लाह रिस्क, लॉक है कमरा बंद है, ताला लगा हुआ है, चाबी ज़करिया अलैहिस्सलाम के पास है, कोई मरियम अलैहिस्सलाम के पास आता जाता नहीं है, लेकिन फल पहुंचा दिया अल्लाह ने, किस तरह, उनका भरोसा अल्लाह पे था, अल्लाह ने उनको रिस्क पहुंचा दिया। तो लिहाजा हमको किस चीज़ की ज़रूरत है, अल्लाह पर भरोसा करने की ज़रूरत है, किस चीज़ की ज़रूरत है, अल्लाह पर यकीन करने की ज़रूरत है। दुकान पालती नहीं है, नौकरी पालती नहीं है, तनख्वाह पालती नहीं है, तिजारत नहीं पालती, बीवी बच्चे नहीं पालते, माँ बाप नहीं पालते, कोई चीज़ दुनिया की पालने वाली नहीं है, पालने वाला सिर्फ एक है अल्लाह और वो हमारे साथ है। जब ये यकीन मुसलमान को आता है कि मेरा रब मुझे पालने वाला है तो ये बेफिक्र हो जाता है। इंसान को और क्या चाहिए, बेफिक्री ही तो चाहिए। करोड़ों रुपए रख कर भी अगर दिल को सुकून नहीं तो क्या फ़ायदा, एक रुपया जेब में है लेकिन दिल को सुकून है तो बहुत बड़ा दौलतमंद है। तो सुकून किस में है, अल्लाह पर भरोसा करने में सुकून है। तो लिहाजा हमको चाहिए कि हमारे अकीदों को बदल दें, जो हम नौकरी पर, तिजारत पर, पैसे पर, तनख्वाह पर, माल और दौलत पर भरोसा करके बैठे हैं ना, ये नहीं तो कैसा, ये नहीं तो कैसा, ये नहीं तो कैसा, ये नहीं तो मैं कैसा पलना, ये नहीं तो कैसा जीना, ये नहीं तो कैसा जीना, ये जो हमारा भरोसा है, भरोसा इन चीज़ों पर से हटा कर अल्लाह पर भरोसा करें, अल्लाह तबारक व तआला बेहिसाब और बेगुमान रिस्क देने के लिए तैयार है। मैं अपनी बात को ख़त्म करते हुए अल्लाह से दुआ करता हूँ, ऐ अल्लाह हमको तेरी ज़ात पर भरोसा अता फरमा, तेरे ही रब होने का यकीन अता फरमा, तेरे साथ होने का यकीन अता फरमा, तुझ पर भरोसा करने की तौफीक अता फरमा। वास्ता रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम का, वसल्लल्लाहु तआला अला खैरि खल्क़िही सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व असहाबिही अजमईन, बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन, वल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल